गुड मॉर्निंग क्लास। सो बिफोर स्टार्टिंग अवर न्यू लेक्चर आई जस्ट वॉन्ट टू गिव सम प्रिकॉशंस दैट शुड बी फॉलोड विद अनलॉक 5। ओके, वियर मास्क प्रॉपरली, दैट इज रेगुलरली, एंड वॉश योर हैंड्स अगेन एंड अगेन। यूज सैनिटाइजर इफ वॉशिंग हैंड्स इज नॉट प्रेजेंट। सो स्टे होम, स्टे सेफ। If you will keep yourself safe, then other will also safe. Okay? So now we are continuing to our level lecture 4. We have completed to lecture 3. We have done some numericals in lecture 3. That is based on proportion method of measuring elasticity of demand by the percentage method, or you can say proportion method. Okay? We have done most of the numericals. We have given numericals in homework also. Okay, and most of these students are not regular in their homework submission. So class, please be regular in your attendance, because 75 attendance is mandatory from CBSC, but only 3 and 4 students are doing their work regularly, others are not doing their work regularly. I want each and every student submit their work of each subject, not only economics. Of each subject you should have to submit your work. Okay, so now this lecture, it is based on geometric method. I already told you that for finding elasticity of demand there are two methods, that is percentage or proportionate method first, second one is geometric method. We have done proportionate or percentage method, they both are same we have done. Now we are starting new, that is geometric method. Most of the questions were asked from the percentage method, but there is one method also, so I am explaining this method, that is geometric method. Okay, so this method measures price elasticity of demand at different points of the demand curve. It is also called point method of measuring elasticity of demand. The formula for finding elasticity of demand from geometric method is lower segment upon upper segment. Suppose here is the figure, this is y-axis, this is x-axis, here is quantity, here is price. So quantity is n and price is om, so this is lower segment and this is the upper segment. How you will find lower segment and upper segment, just showing this. If you divide the line from the origin, then the line, this line is divided into two parts, upper part known as upper segment and lower part known as lower segment. Okay, when you will put the values here, then you will get the EG. Okay, so next is relationship between price elasticity of demand and total expenditure. First one is ED is equal to unitary. Agar ED unitary yani ki 1 ke equal hota hai, then if rise or fall in own price of a commodity causes no change in total expenditure on the commodity, then elasticity of demand is unitary. To jo elasticity of demand hota hai wo unitary hoti hai agar usme koi change nahi aata hai. Theek hai, second hai, if ED is greater than 1, if a fall in own price of a commodity causes a rise in total expenditure and a rise in price causes, then it is called ED is greater than 1. Next one is ED is less than 1, that if a fall in own price of a commodity causes a fall in total expenditure and a rise in price causes rise in total expenditure on the commodity, then elasticity of demand is less than unitary. ठीक है, तो जो हमारी टोटल इक्वल हमारी वो बनी है, क्या बनी है, कॉन्स्टेंट में क्या है, ED is equal to 1, there is no change. इंक्रीज में क्या होता है, ED is greater than 1, इन डिक्रीजेस में ED is less than 1. ओके, लाइक सपोज आई एम जस्ट गिविंग यू एग्जाम्पल, फाइंड द डिग्री ऑफ प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड यूजिंग टोटल एक्सपेंडिचर अप्रोच. हेयर इज प्राइस, हेयर इज क्वांटिटी डिमांडेड. ओके, सो अकॉर्डिंग टू फर्स्ट क्वांटिटी डिमांडेड इज गिवन, टोटल एक्सपेंडिचर हाउ विल यू फाइंड, इफ प्राइस ऑफ अ यूनिट इज रुपीज 8 एंड क्वांटिटी डिमांडेड इज 100, देन टोटल एक्सपेंडिचर विल बी 8 इंटू 100.
that is 800. 10 into 9, that is 900. So this is the total expenditure. If price is 8, QD is this 100. So total expenditure is 8 into 100, 800. 10 into 80, 80. 800, 80 into 100, 800, 10 into 70, 700. तो इस तरीके से हम लोग टोटल एक्सपेंडिचर फाइंड करते हैं, ठीक है? अगर आपको टोटल एक्सपेंडिचर गिवन है, प्राइस गिवन है, सो यू कैन फाइंड दिस वैल्यू, 800 डिवाइडेड बाय 8, 700 डिवाइडेड बाय 10. नाउ नेक्स्ट मेन टॉपिक इज फैक्टर अफेक्टिंग प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड. सो फर्स्ट वन इज नेचर ऑफ कमोडिटी. प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं? फर्स्ट आता है हमारा नेचर ऑफ कमोडिटी. जनरली नेसेसरीज जो होती हैं, जैसे सॉल्ट है, केरोसिन ऑयल है, मैच बॉक्सेज हैं, हैव लेस देन यूनिटरी डिमांड. लग्जरीज जो होती हैं, जैसे एसी, कॉस्टली फर्नीचर ऑल्सो हैव ग्रेटर देन यूनिटरी इलास्टिक डिमांड. कम्फर्ट्स हैं, जो मिल्क है, कूलर है, फैंस है, इनकी नाइदर इलास्टिक होती है नॉन इन इलास्टिक होती है. देखो जो नेसेसरीज होती हैं, चाहे सॉल्ट हो, केरोसिन ऑयल हो, तो ये चीज़ें जरूरी है ही है. चाहे इनके प्राइस इंक्रीज हो, लेकिन हमें ये चीज़ें जरूरी चाहिए, ठीक है? नेक्स्ट होते हैं जो लग्जरीज हैं, जैसे एसी वगैरह है, तो ये डिमांड हमारी डिपेंड करते हैं अकॉर्डिंग टू देयर प्राइस. अगर उनके प्राइस कम होते हैं तो देयर डिमांड विल बी राइजिंग. नेक्स्ट वन इज अवेलेबिलिटी ऑफ सब्स्टिट्यूट. डिमांड फॉर गुड्स विच हैव प्रो सब्स्टिट्यूट, जैसे लाइक टी एंड कॉफी, इज रिलेटिवली मोर इलास्टिक. बिकॉज वेन प्राइस ऑफ सच गुड राइजेस, सो द कंज्यूमर्स हैव द ऑप्शन ऑफ शिफ्टिंग टू इट्स सब्स्टिट्यूट. जिनके गुड्स क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं होते, दे आर विदाउट क्लोज सब्स्टिट्यूट लाइक सिगरेट्स एंड लिकर, आर जनरली फाउंड टू बी लेस इलास्टिक इन डिमांड. उनकी मतलब डिमांड में कम लेस इलास्टिक होते हैं. नेक्स्ट आता है डाइवर्सिटी इन यूज. कमोडिटीज दैट कैन बी पुट टू अ वेराइटी ऑफ यूजेस हैव इलास्टिक. डू द ऑन द अदर हैंड, इफ अ कमोडिटी हैज ओनली फ्यू यूजेस, इट्स डिमांड इज लाइकली टू बी लेस इलास्टिक. ठीक है. प्रोपोर्शनेट ऑफ यूज, पोस्टपोनमेंट ऑफ यूज मीन्स कमोडिटीज लाइक बिस्किट, सॉफ्ट ड्रिंक एक्सेट्रा, जिनकी डिमांड अर्जेंट में नहीं होती, उन लेस इलास्टिक होते हैं, हाईली इलास्टिक होते हैं, एज दे कंजप्शन कैन बी पोस्टपोन इन केस ऑफ एन इंक्रीज इन देयर प्राइस. अगर उनके प्राइस बढ़ रहे हैं तो हम अपनी डिमांड को पोस्टपोन कर देते हैं. अगर सपोज मेरे को कार लेनी है, लेकिन अभी मैंने देखा कार की प्राइसेस बहुत ज़्यादा हाई हैं, तो मैं थोड़ा रुक जाऊँगी कि थोड़ा सा कम होंगे उसकी तब लूँगी, ठीक है? लेकिन अगर नेसेसरी, जैसे मुझे नमक वगैरह चाहिए, चीनी चाहिए घर के लिए, तो मैं उसके प्राइस नहीं देखूँगी कि प्राइस कम होंगे तब लूँगी. जो नेसेसरीज है वो मैं लूँगी, ठीक है ना? तो उसको हम पोस्टपोन नहीं कर सकते. However, commodities जिनकी urgent demand होती है, like life saving drugs हैं, have elastic demand because of their immediate requirement. अगर हमें दवाई वगैरह चाहिए तो क्या है, हमें उनकी immediate requirement है, तो उनकी inelastic demand होती है, क्योंकि अगर उनके price high भी है तो हम अपनी demand को postpone नहीं कर सकते. Next आता है income level of consumer. Consumer का income level कैसा है? Easy. अगर इनकम लेवल ही कंज्यूमर का हाई है तो वो डिमांड भी अच्छी करेगा. अगर उसकी इनकम लेवल ही कम है तो अपनी डिमांड को भी कम कर देता है. इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड फॉर एनी कमोडिटी इज जनरली लेस फॉर हायर इनकम लेवल इन कंपैरिजन टू पीपल विद लो लेवल. इट हैपन्स बिकॉज रिच रिच पीपल आर नॉट इन्फ्लुएंस्ड मच बाय चेंजेस इन प्राइस ऑफ गुड्स, बट पुअर पीपल आर हाईली अफेक्टेड बाई इंक्रीज और डिक्रीज इन द प्राइस ऑफ गुड्स. एज अ रिजल्ट, डिमांड फॉर लोअर ग्रुप इज हाईली इलास्टिक. नेक्स्ट आता है हैबिट ऑफ कंज्यूमर. गुड्स टू विच कंज्यूमर्स बिकम हैबिचुअल, तो वो उनकी इलास्टिक इन इलास्टिक डिमांड, जैसे सिगरेट और तंबाकू है, चाहे उनके प्राइस हाई हो जाए, लेकिन अगर उसके कोई पर्सन हैबिचुअल हो गया है तो वो अपनी डिमांड को पोस्टपोन नहीं कर सकता, अपनी डिमांड को कम नहीं करेगा. उसकी डिमांड वैसे ही रहेगी जैसे वो है, क्योंकि वो उसका हैबिचुअल है, उसको वो चीज़ चाहिए. इट इज़ फॉर सिगरेट्स एंड लिकर डज नॉट रिड्यूस इवन वैन दीज प्राइसेज आर हाईली टैक्स. अगर वो हाईली टैक्स में हो जाए तो भी उसकी डिमांड कम नहीं होगी, ठीक है? नेक्स्ट आता है प्राइस लेवल. इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड ऑल्सो डिपेंड्स ऑन द लेवल ऑफ प्राइस ऑफ द कंसर्न कमोडिटी. इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड विल बी हाई एट हायर लेवल ऑफ द प्राइस ऑफ द कमोडिटी एंड लो एट द लोअर लेवल ऑफ द प्राइस. टाइम पीरियड में क्या है, डिमांड इज इन इलास्टिक इन शॉर्ट पीरियड बट इलास्टिक इन लॉन्ग पीरियड. इट इज़ बिकॉज इन द लॉन्ग रन कंज्यूमर कैन चेंज हिज कंजप्शन हैबिट्स मोर कन्वीनियंटली देन इन द शॉर्ट पीरियड, ठीक है? इसके बाद हमारा लास्ट टॉपिक है, दैट इज प्रपोर्शन ऑफ इनकम स्पेंट ऑन अ कमोडिटी.
गुड्स ऑन विच कंज्यूमर्स स्पेंड अ स्मॉल प्रपोर्शन ऑफ देयर इनकम, जैसे टूथपेस्ट न्यूज़पेपर है, तो विल हैव एन इलास्टिक डिमांड. ऑन द अदर हैंड, अगर गुड्स की बात कर रही हूँ जो कंज्यूमर स्पेंड कर रहे हैं लार्ज प्रपोर्शन ऑफ देयर इनकम, टेंड टू हैव इलास्टिक डिमांड. तो ये जो हमारी फैक्टर्स हैं जो डिमांड प्राइस इलास्टिक डिमांड को अफेक्ट करते हैं. ठीक है, एंड दिस चैप्टर इज ऑल्सो गेट फिनिश. ओके, मे बी वन लेक्चर विल बी अगेन आई विल एक्सप्लेन यू वन लेक्चर बेस्ड ऑन दिस चैप्टर ऑल्सो. ओके, मे बी यू कैन से दैट विल बी योर रिविजन लेक्चर क्लास. थैंक यू.